चलिए तो आज हम बनाएंगे हेल्दी और ये टेस्टी स्नैक्स जो बहुत ही आसानी से बन जाता है। कढ़ाई में सबसे पहले हम डालेंगे नमक जो थोड़ा गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद डालेंगे हम चूड़ा और भून लेंगे, अच्छे से भुनेंगे ताकि वो अच्छे से करारा हो जाए। और नमक इसलिए डालेंगे ताकि वो नमकीन हो जाए। इसके बाद हमारा चूड़ा तैयार हो गया है स्नैक्स के रूप में। इसे एक छन्नी में छान लेंगे और नमक और चूड़ा को अलग कर लेंगे और ये हमारा तैयार हो जाएगा हेल्दी और टेस्टी सा स्नैक्स, जिसे हम नमकीन के साथ खा सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।